আইটিআই কোর্স করার পর কিভাবে ভারতীয় সেনাবাহিনীতে কাজ করার সুযোগ পাওয়া যাবে তা নিয়ে বুধবার এক প্রশিক্ষণ শিবির অনুষ্ঠিত হল আরামবাগের কাপসিটে অবস্থিত আরামবাগ গভর্নমেন্ট আইটিআই কলেজে এই উপলক্ষে এদিন কলেজে পাঠরত ছাত্রছাত্রীদের সামনে সেনাবাহিনীতে যোগদানের বিভিন্ন দিক নিয়ে আলোচনা করেন ব্যারাকপুর থেকে আসা সেনাবাহিনীর দুই আধিকারিক তারা স্লাইড শোয়ের মাধ্যমে ছাত্রছাত্রীদের কাছে বিষয়গুলি সুন্দরভাবে তুলে ধরেন

रजिस्ट्रेशन कैसे है ये मैं आप लोगों को बता दे रहा हूं ये मैंने आपको बता दिया ज्वाइन इंडियन आर्मी डॉट निक डॉट इन है और आपको अपनी कैटेगरी उसमें चूज करनी है कैसे चूज करनी है वो जैसे जैसे स्लाइड बढ़ेगी मैं आपको बताता जाऊंगा ठीक है ये ऐसा इंटरफेस है आपका जब आप फॉर्म भरते हैं ऐसा ऑनलाइन आपको दिखेगा ये सबसे पहला पेज खुलेगा उसके बाद आपका सिलेक्शन प्रोसीजर आएगा कि आपको क्या सिलेक्ट करना है उसके बाद ये है आपका एंट्री जेसीओ अग्निवीर अग्निपथ स्कीम ऐसे आएगा उस पर लिखा हुआ ठीक ठीक है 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 फिर उसके बाद आप अपना कैटेगरी कैटेगरी चूज करना इवेंचुअली है, है? मैं बताऊंगा आपको कि क्या है? ये लास्ट में जैसे आप अपनी डिटेल्स भर दोगे उसके बाद ये पेज खुलेगा ठीक है अब ये है डिफरेंट कैटेगरी जिसमें आप फॉर्म भर सकते हैं ठीक है? पहला है अग्निवीर जनरल ड्यूटी इसमें आपका क्या है क्लास टेंथ मैट्रिक 45 परसेंट एग्रीगेट इसमें बच्चे बहुत कंफ्यूज करते हैं कि किसेंट एग्रीगेट से यहाँ पे क्या कहना चाह रहे हैं अब मुझे नहीं पता मैंने बंगाल में ये पहली बार देखा है कि 23 100 में से 23 पे भी लोग पास लिखा जाता है आपकी मार्कशीट पे ऐसा मैंने पहली बार देखा है यहाँ पे मतलब बाकी स्टेट्स में ऐसा नहीं होता थर्टी थ्री परसेंट इज मिनिमम पासिंग तो जब 45% एग्रीगेट का मतलब है कि जो आपका टोटल मार्क्स है उसमें 45 परसेंट होना जरूरी है लेकिन अगर आपका किसी भी सब्जेक्ट में थर्टी थ्री परसेंट से कम है तो आप और मैं, चाहूं कि मैं इसको अप्लाई करना चाहता हूं बट मेरा एग्रीगेट फोर्टी से ज्यादा बन रहा है मतलब टोटल परसेंटेज जो है वो 45 परसेंट से ज्यादा बन रहा है तो मैं इसको अप्लाई नहीं कर पाऊंगा क्योंकि मेरा एक सब्जेक्ट ऐसा है जिसमें मेरे मार्क्स थर्टी थ्री मार्क्स से कम है समझ में आ गया इतना अब सीबीएसई तो बोर्ड्स है ठीक है ये हो गया जनरल ड्यूटी के लिए ऐसे ही एक टेक्निकल आर्म्स टेक्निकल ड्यूटी होती है जिसमें क्या है टेन प्लस टू मतलब टेन प्लस टू ठीक है इंटरमीडिएट एग्जाम पास और फिफ्टी परसेंट मार्क्स होना जरूरी है या फिर साइंस फिजिक्स बायोकेमिस्ट्री कोई आईटीआई का कोर्स किया हुआ है मिनिमम वन ईयर ठीक है कोई भी कोर्स मिनिमम वन ईयर का ठीक है यह आप लोगों के लिए बेनिफिशियल है इसलिए बता रहा हूं ठीक है तो जिसका ये एन एस क्यू एफ कुछ टर्मिनोलॉजी है शायद आई टी आई की है मुझे पता नहीं है इसका तो ये आप लोगों के लिए लेवल फोर तक का इसमें लिवेज है ठीक है या फिर टेन प्लस टेन मेट्रिक पास है फिफ्टी परसेंट इन इंग्लिश मैथ साइंस और टू इयर्स ऑफ टेक्निकल ट्रेनिंग इन आईटीआई अगर टेंथ पास के पास दो साल का टेक्निकल ट्रेनिंग है वो भी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकता है प्लस टू वाले के पास एक साल का डिप्लोमा प्लस सिर्फ पास पास वाले के पास दो साल का डिप्लोमा समझ में आ गए अब इसके अलावा एक हाउस कीपर का कोर्स होता है ठीक इस है इसमें भी टेन प्लस टू इंटरमीडिएट एग्जाम पास इन ऑल स्ट्रीम्स विथ सिक्सटी परसेंट मार्क्स चाहिए इसमें ठीक है समझ में आ रहा है समझ में आ रहा है नहीं आए तो रोक देना दोबारा पूछ लेना ठीक है मैं दोबारा बता दूंगा अब जो टेक्निकल एंट्री है इसमें सिक्सटी परसेंट मार्क्स कंपल्सरी है ठीक है उसके बाद ट्रेड्समैन है इसमें सिर्फ क्लास टेंथ पास होना जरूरी है दैट्स इट इसमें कोई मार्क्स का लिमिट नहीं है ठीक है बस सिर्फ यह है कि थर्टी थ्री परसेंट जो थर्टी थ्री परसेंट वाला ब्रैकेट है ना मैंने आप लोगों को बताया कि 23 मार्क्स होंगे किसी एक सब्जेक्ट में तो वो फेल है वो हर जगह एप्लीकेबल है कोई भी फॉर्म भरोगे सब में एप्लीकेबल है ठीक है देखिए सर हम यहाँ पे बच्चों को अवेयर करने आए हैं कि इंडियन आर्मी कैसे ज्वाइन कर सकते हैं क्या क्या उनके पास अपॉर्चुनिटीज हैं ज्वाइन करने के लिए जैसे ये थोड़ा सा आउटस्कर्ट में है कॉलेज तो बच्चों को जैसे हम बात करके पता चला कि उनको पता ही नहीं है बेसिक्स कैसे ज्वाइन करना तो वो सब उनको हमने बताया कि कैसे कैसे ज्वाइन कर सकते हम लोग आए बैरकपुर से अच्छा खासा रिस्पॉन्स है बच्चों का जो बच्चों को देख के लग रहा है जो वो इंटरेक्शन कर रहे हैं उनके जो डाउट्स हैं वो क्लियर हो रहे हैं तो काफी अच्छा लग रहा है उनको भी अच्छा लग रहा है कि कोई हमें ब्रीफ करने के लिए आया है कोई हमें बताने के लिए आया है कि जो इंडियन आर्मी की तरफ से ये एक इनिशिएटिव लिया गया है जिसमें बच्चों को बताया जा रहा है कि आप आइए ज्वाइन करिए आपके पास ये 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 अपॉर्चुनिटीज है आपके पास इंडियन आर्मी से लोग आ रहे हैं दूर दूर तक जो आपको अप्रोच कर रहे हैं आपको बता रहे हैं कि कैसे कैसे ज्वाइन कर सकते हैं फॉर्मेलिटीज जैसे इसका हल अलग अलग रिक्रूटमेंट्स के लिए अलग अलग फॉर्मेलिटीज हैं जिसके लिए हमने पैम्पलेट्स बच्चों को बांट दिए हैं उसमें सब कुछ लिखा हुआ है कि आप कैसे कैसे ज्वाइन कर सकते हैं क्या एज क्राइटेरिया है क्या आपकी क्वालिफिकेशंस होनी चाहिए और कितने कितने डिप्लोमास के कितने कितने मार्क्स हैं वो सब उनको ब्रीफ कर मेरा नाम मेजर अखिल প্রথমেই বলি যে আর্মি মানে কোনো একটা সময় আমাদের হয়তো ভয় লাগে বা কোনো একটা সময় কিছু সংকোচ বোধ হয় এরকম কিছু বিষয় মনে হয় তো আজকে আমাদের এই আরামবাগ গভর্নমেন্ট আইটিআই কলেজে আর্মি আসার কারণ হচ্ছে আমরা অনেকদিন ধরেই চেষ্টা করছিলাম একটা এই রকম প্রোগ্রাম করানোর জন্য তো ওনাদের সঙ্গে যোগাযোগ করতে পারি আমরা সেটা হচ্ছে আমাদের যে এই কলেজ যে রানিং যে অথরিটি রান করায় রবীন্দ্র পাঠভবন তাহাদের মারফত তো এই রিক্রুটমেন্ট সেল যে আর্মির থাকে সেই জায়গা থেকে ওনারা এসেছিলেন কারণ একটাই যে আইটিআই যে ইঞ্জিনিয়ারিং ট্রেড করা মানে যে শুধুমাত্র ইন্ডাস্ট্রিয়াল কাজকর্মই যে হবে বিষয়টা সেটা না বিষয় হচ্ছে যে এর মধ্যেও যে আর্মিতে যাওয়ার জন্য আমাদের এই আইটিআই কতটা গুরুত্বপূর্ণ এবং আইটিআই করার পরে এই আর্মিতে গেলে কতটা কি সুবিধা পাওয়া যায় সেই বিষয়ে জানানোর জন্য এবং আমাদের যে আইটিআইয়ের যে ডিপার্টমেন্টগুলি রয়েছে সেই ডিপার্টমেন্টগুলি থেকে কিভাবে যাওয়া যাবে কিভাবে ফর্ম ফিল করা যাবে এই বিষয়গুলি নিয়ে ওনারা ওনারা সমস্ত কিছু এসেছিলেন ব্যারাকপুর থেকে আর্মির যে রিক্রুটমেন্ট ক্যাম্প আছে ওখান থেকে এসেছিলেন তো ওনারা আজকে এসেছিলেন দুজন ওনার মধ্যে একজন মেডিকেল ডিপার্টমেন্টের ছিলেন এবং একজন রিক্রুটমেন্ট অফিসার ছিলেন আমার কলেজের নাম আরামবাগ গভর্নমেন্ট আইটিআই এখন মোটামুটি যদি ধরা যায় সমস্ত ছাত্র ছাত্রীরা মিলে প্রায় একশোর উপরে ছাত্রছাত্রী হবে ছাত্রছাত্রীদের বিষয় যেটা দেখলাম যে তারা নিজেরা তো অনেকটাই ভাবনা চিন্তা এটাতে করে রেখেছিল অনেকেই অনেকে বিষয়টা সম্বন্ধে কোনো কিছুই জানতো না তাদের আজকে এই কলেজের তরফ থেকে এই প্রোগ্রাম পেয়ে তারা এতটাই আনন্দ এবং আপ্লুত হয়ে উঠেছে যে অনেকেই আমাকে আলাদাভাবে দাঁড়িয়ে স্পেশাল থ্যাঙ্কস জানানোর জন্য চেষ্টা করছে দেখলাম স্টুডেন্টদের মধ্যে তো তারা আমাকে সেটাই বলল যে স্যার এরকম ধরনের যদি যে বিষয়গুলো নিয়ে আমরা ভাবনা চিন্তা করছি একটা একটা করে যদি এরকম ভাবে আমাদেরকে হেল্প করা যায় কলেজের তরফ থেকে তাহলে তো আমরা স্যার খুবই উপকৃত হবে এবং ওরা খুবই এটার জন্য আনন্দ উপভোগ করেছে যে ওদের হাতের কাছে একদম এত সুন্দর সুযোগ এসে যাওয়ার জন্য আমার নাম রুদ্রজিৎ খান আমি এই কলেজের প্রিন্সিপাল নিউনুর সোফা সেন্টার এখানে সমস্ত রকম সোফা পাইকারি ও রিটেলে বিক্রয় করা হয় সমস্ত সোফার নিজস্ব কারখানায় তৈরি করা হয় প্রোপাইটার হানিফ হোসেন খাঁ ও রুহুল হোসেন খাঁ বড়ডঙ্গল হাটতলা সিনেমা হলের সন্নিকটে হুগলি যোগাযোগ সেভেন সেভেন নাইন সেভেন ওয়ান সেভেন জিরো জিরো নাইন থ্রি এবং নাইন থ্রি এইট টু জিরো জিরো থ্রি ওয়ান জিরো ফাইভ